देखिए पेज है हमारा, ठीक। सभी लोग लटका लिए हैं अपने स्क्रीन पे? नहीं लटक पा रहा था जी। हाँ देखिए हमारा ये फॉर्मेटिंग वाला पेज है, आंध्रा हाई कोर्ट लिखा है ना, वहां से देखिए बोल्ड है, बोल्ड यहाँ से इंटर किया, बोल्ड किया, तो उसके बाद इंटर कैसे बोल्ड स्टार्टिंग में कैसे फॉर्मेटिंग करेंगे आप, कंट्रोल बी दबाकर, कंट्रोल की शुरुआत से ही आपको फॉर्मेटिंग करना है, ठीक है। कंट्रोल बी दबाएंगे और टाइपिंग करते हुए चले जाएंगे, इंटर टाइपिंग करते जाएंगे, फिर उसके बाद ALT 446 वहां तक फॉर्मेटिंग हो गया, मतलब कंट्रोल बी कर किया, फिर उसके बाद आप फिर से कंट्रोल बी दबाएंगे तो ये हट जाएगा, कंट्रोल बोल्ड हट जाएगा, तो इंटर करेंगे ये आ जाएगा आपका AUTOR लिखा है ना, नीचे आ गया ना ये इसके लिए नॉर्मल है, इसमें कंट्रोल भी नहीं है, नॉर्मल वर्ड है। उसके बाद जब आप यहाँ पे आएंगे तो आपके ये यहाँ पे आ जाएगा, इंटर करेंगे तो यहाँ पे आएगा, तो ये बीच में आने के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल ई दबाएंगे तो आपके बीच में आ जाएगा, ठीक है, कंट्रोल ई बीच में आ जाएगा, फिर इंटर करेंगे तो ये ए के नीचे ही रहेगा, उधर नहीं जाएगा, फिर क्या करेंगे कंट्रोल L, तो आप ये फिर अपनी जगह यहाँ आ जाएगा, फिर इसके बाद जब आएगा तो आप फिर इसके बाद लिखेंगे ये बी, ये बेंच लिखेंगे, इसके बाद इसको कंट्रोल बी दबा के ही लिखेंगे, बोल्ड हो जाएगा, फिर इंटर करेंगे, फिर इसके इंटर करने के बाद इसमें आएगा देखिए इटालियन बोल्ड और अंडरलाइन तीनों चीजें हैं इसमें, तीनों को करने के बाद यहाँ पे फिर यहाँ पे करने के बाद फिर तीनों दबाएंगे, हट जाएगा, कंट्रोल बी, कंट्रोल आई, कंट्रोल ई, यू, तीनों करने के बाद तीनों हट जाएगा, फिर नॉर्मल टाइपिंग करते हुए यहाँ आएंगे तो फिर कंट्रोल बी वहां करते हुए फिर कंट्रोल बी आएगा बोल्ड, फिर यहाँ पे करेंगे, फिर कंट्रोल बी दबाएंगे, हट जाएगा, फिर क्या दबाएंगे, इंटर करने के बाद दूसरा पैर आ गया, कंट्रोल बी, कंट्रोल आई, कंट्रोल ई हो जाएगा तीनों, इस करते करते यहाँ जाना इस तरह सेम उस तरह करते हुए चले जाना आपको, ठीक है। समझ में आ गया सबको, समझ में आ गया। फिर आपका 3 बार स्क्रू वॉल होगा, आपका 3 बार स्क्रू वॉल है, 3 बार खिसकाने वाला नीचे, पैसेज जो है आपका जजमेंट मैटर आएगा, थोड़ा सा उसमें फॉर्मेटिंग रहेगी बस, आपके एग्जाम में फॉर्मेटिंग है थोड़ा सा, ठीक है, जो भी है अभी तो मतलब 11 तारीख के बाद ही पता चलेगा। मेरा कहने पर आप सारा चीज ऑनलाइन ऑफलाइन में दोनों करा रहा हूँ, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो आप एग्जाम में, फॉर्मेटिंग भी सीख लीजिए अपने मतलब अपने एग्जाम को देते हुए, फॉर्मेटिंग भी जानिए, ऑनलाइन भी जानिए, सब कुछ जानिए, मतलब वहां कुछ भी दे दे हमसे उससे कोई मतलब नहीं, आपको हर चीज आना चाहिए। तो हमारा कहने मतलब आप फॉर्मेटिंग अच्छी तरीके से करिए, यहाँ पे आपको टाइम हम देंगे 20 मिनट का टाइम दे रहा है इसमें, 20 मिनट के अंदर करना है आपका कंप्लीट इसको, ठीक है। अभी तैयार है, सीधे बैठे एकदम, क्या सबका तैयार। 4 लाइन आपको आराम से करना है, बैक का यूज नहीं करना है, ध्यान से करिएगा, एकदम आराम से, लाइन रिपीट नहीं होना चाहिए, एकदम केयर करके सारी चीज करना है आपको, ठीक है। सीधे बैठिए, सीधे स्ट्रेट बैठिए, तैयार, रेडी, स्टार्ट। धीरे धीरे आराम से, एकदम आराम से, एकदम आराम से कर दो।